आपने तरह तरह की आवाजें सुनी होंगी। उनमें से कौन सी विचित्र आवाज थी? आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस हैंगर के इस्तेमाल से एक बहुत ही अलग और कमाल की आवाज कैसे सुनी जा सकती है। आपने इससे पहले ये आवाज बिल्कुल नहीं सुनी होगी। हमको एक मेटल का हैंगर और कुछ मीटर लंबा धागा चाहिए। आप हैंगर के जगह इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप धागे के बिल्कुल बीच का हिस्सा लें और हैंगर के सबसे ऊपरी सिरे पर एक नॉट लगाकर इसे बांध लें। अब धागे के दोनों सिरों को लें और उन्हें अपनी उंगली पर इस तरह कई बार लपेट लें। इसे तब तक लपेटें जब तक कि हैंगर हवा में लटकने ना लगे। अपने दोनों उंगलियों को आराम से कान में डालें और फिर किसी टेबल या कुर्सी के किनारे पर हैंगर को टकराएं। है ना मजेदार आवाज? अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।